In question number 18, we are having P of A comma B is the midpoint of a line segment between axes. This is your question number 18, exercise 10.2. So we are given a line here. A line is P is the midpoint of a line segment between axes. Between axes, so let this be the line and this one is the line segment. Ye line segment hai jiska hame midpoint given hai P A comma B. This is the midpoint P A comma B. Now this is the origin. Let this point be A and this point be B. It means we are given that P is the midpoint of AB. So given we can write down P is midpoint of AB. Now let the coordinates of A, since A point is on the x-axis, x-axis pe ye aapka point hai, so let its coordinates be h comma 0, and this point is on the y-axis, so let this its points be 0 comma k. Y-axis pe your x coordinate is 0 and on the x-axis your y coordinate is 0. So let the coordinates of A, let the coordinates of A are h comma 0 and that of B are coordinates of B are 0 comma k. Now we are given P is the midpoint. It means main A aur B ka agar yahan pe inke coordinates pe midpoint ka formula lagaun to I can find out P. So P means A midpoint leke chalte hain hum, that is equal to sum of these. So 0 plus h by 2 aur idhar se B is equal to same way mein 0 plus k by 2. यहाँ पे हमने टेंथ वाला कंसेप्ट लगा लिया. मिड पॉइंट इज इक्वल टू एक्स वन प्लस एक्स टू बाई टू. मिड पॉइंट वाई कोऑर्डिनेट इज इक्वल टू वाई वन प्लस वाई टू बाई टू. सो यहाँ से हमारे पास आ जाएगा टू ए इज इक्वल टू एच एंड टू बी इज इक्वल टू के. यानी कि कोऑर्डिनेट्स ऑफ ए टू ए कॉमा जीरो and that of B 0 comma 2B. So these are the coordinates of A and B. Now what we are to find out over here, we are to show that the equation of the line is X upon A plus Y upon B equal to 2. Now we are to show the equation of this line. For this line we are having this X intercept, this Y intercept. Both the intercepts we are having, so required equation of line. Required equation of line is x upon x intercept plus y upon y intercept is equal to 1. अब जब हम x intercept की बात कर रहे हैं तो यहाँ पे value h थी, यानी कि ये intercept है h और ये intercept, यहाँ पे value k थी तो ये intercept, ये value हमारे पास है k. H हमने कितना निकाला है 2a, K हमने कितना निकाला है 2b. तो वी कैन पुट दीज वैल्यूज डायरेक्टली. सो x अपॉन x इंटरसेप्ट प्लस y अपॉन y इंटरसेप्ट इज इक्वल टू 1. अब ये 2 दोनों के नीचे है तो हाफ इनमें से हम कॉमन ले सकते हैं. सो वी आर हैविंग, क्योंकि जो हमें प्रूव करना है वी आर टू राइट इट इन दैट फॉर्म ओनली. सो दिस इज इक्वल टू 1. ये 2 आपका उधर जाएगा. सो यू विल बी हैविंग x अपॉन a प्लस y अपॉन b इक्वल टू 2. ये 2 इधर जाके 1 से मल्टीप्लाई हो जाएगा. सो वी विल बी हैविंग x अपॉन a प्लस y अपॉन b इक्वल टू 2. सो दिस यू वर टू प्रूव. सी द क्वेश्चन वंस अगेन. वी आर गिवन p इज द मिड पॉइंट ऑफ अ लाइन सेगमेंट बिटवीन एक्सिस. सो वी हैव ड्रॉन द रफ स्केच. दिस इज द लाइन सेगमेंट बिटवीन द एक्सिस. Let this be intersecting the x-axis at h comma 0 point A and intersecting the y-axis at B 0 comma k. ये सारा हमने लिख लिया. ये हमें given था P midpoint. ये हमने assume कर लिया.
उसके बाद हमने यूजिंग मिड पॉइंट फॉर्मूला, मिड पॉइंट फॉर्मूला से हमारे पास ए कितना आ गया, x1 वन प्लस एक्स टू बाई टू, वाई कोऑर्डिनेट क्या आ गया, y1 वन प्लस वाई टू बाई टू, तो यहाँ से 2 इधर चला गया, तो h प्लस जीरो इज h, तो h इज इक्वल टू ट्वाइस ऑफ a, सिमिलरली 0 प्लस k इज k, ये 2 इधर चला गया, तो k इज इक्वल टू 2b, इट मीन्स कोऑर्डिनेट्स ऑफ a, जो h कॉमा जीरो थे वो हो गए 2a कॉमा जीरो, और जो इधर b b था 0 कॉमा k, वो हो गया 0 कॉमा 2b. This is zero. Now, we are having both the intercepts, x-intercept and y-intercept. Whenever we are given the two intercepts, we can find out the equation of the line by using the intercept form, that is x upon x-intercept plus y upon y-intercept is equal to 1. X-intercept hamara h tha, that is 2a. Y-intercept hamara k tha, that is 2b. So, x upon 2a प्लस वाई अपॉन टू बी दिस इज इक्वल टू वन. यहाँ से क्योंकि फॉर्म जो हमें प्रूव करनी है वो थी x अपॉन ए प्लस वाई अपॉन बी इक्वल टू टू प्रूव करना था, तो डिनोमिनेटर में से हमने टू बाहर लिया और इधर ये वाला टू जब हम राइट हैंड साइड पे ले गए तो वी गेट द रिक्वायर्ड रिजल्ट. सो दिस वॉज क्वेश्चन नंबर 18. इफ एनी वन इज हैविंग एनी डाउट यू कैन आस्क, अदरवाइज मूविंग ऑन टू क्वेश्चन नंबर 19. क्वेश्चन नंबर 19 ऑलमोस्ट सिमिलर है. We are given here point R, h, k divides a line segment between the axes in the ratio 1:2. Find the equation of the line. In the same way, we will draw the figure. Now we are given the ratio that the point R is dividing it in the ratio 1:2. तो आपने एक चीज का ध्यान रखना है, जो हम इसकी रेशियो इसमें लिखेंगे दैट विल बी फ्रॉम x टू y, x एक्सिस की तरफ से y एक्सिस की तरफ आप लिखेंगे, क्योंकि x कोऑर्डिनेट आपका पहले आता है, y कोऑर्डिनेट आपका बाद में आता है. सो लेट दिस बी द गिवन लाइन. अब यहाँ पे पॉइंट r डिवाइड्स द लाइन सेगमेंट बिटवीन द एक्सिस, मीन्स वी आर अगेन टॉकिंग अबाउट दिस a एंड b. सो P point R divides this. तो ये मैंने point R ले लिया जिसके coordinates हमें क्या given है, h, k. This divides the line segment. इस AB line segment को ये divide कर रहा है in the ratio 1:2. तो 1 आपने x axis की तरफ लेना है, 2 आपने इधर लेना है, क्योंकि जो हमें coordinates भी given होते हैं अगर हम उससे relate करें इसको, तो h गिवन है हमें x कोऑर्डिनेट, k पहले x कोऑर्डिनेट आता है बाद में y कोऑर्डिनेट आता है, तो x एक्सिस की तरफ से आप इसको 1 लेंगे, y एक्सिस की तरफ से आप इसको 2 लेंगे. अगेन हम क्या करेंगे, इसके जो हमारे हैं a और b हैं इनके कोऑर्डिनेट्स को हम एज्यूम कर लेंगे. तो b के कोऑर्डिनेट्स मान लो मैंने ले लिए b कॉमा 0, a के कोऑर्डिनेट्स मैंने ले लिए 0 कॉमा a. सो ऑल दिस इंफॉर्मेशन यू आर टू राइट ओवर हियर. Let the coordinates of point A are 0, a and the coordinates of point B are b, 0. X axis पे है तो y coordinate 0, y axis पे है तो a coordinate 0. This is your y axis and this is your x axis. अब इसको जैसे आपने 10th में किया था आप उस वे में कर सकते हो for your ease. ये रेशो 1:2 गिवन है और कोऑर्डिनेट्स हैं b 0 एंड 0 a. नाउ यू कैन सिंप्लीफाई, आप इसको कर सकते हो, आपको फॉर्मूला पता है, दिस 1 विल गेट मल्टीप्लाइड बाय 0, 2 विल गेट मल्टीप्लाइड बाय a. सो यहाँ हम इसके कोऑर्डिनेट्स हमें गिवन है h कॉमा k. सो h कॉमा k ये आपको गिवन है, सो यू विल बी हैविंग 2 इंटू बी एंड 1 इंटू 0. So h is equal to, x coordinate is equal to, here you can write down this also, coordinates of r. Iska jo x coordinate hai, that is equal to 1 into 0 plus 2 into b upon me 1 plus 2, and the y coordinate is 1 into a plus 2 into 0. Upon me again, sum of the ratio. So these are the coordinates of R. A आ गया हमारे पास 2b by 3
एंड बी आ गया नॉट, दिस इज नॉट ए एंड बी, दिस इज एच एंड के. सी द करेक्शन ओवर हेयर, दिस पॉइंट इज एच, इसका कोऑर्डिनेट जो है वो एच है, इसका कोऑर्डिनेट के है, ये हमें एच कॉमा के गिवन था. सो एच इज इक्वल टू आ गया हमारे पास 2b/3 एंड के इज इक्वल टू a/3. सी दिस वंस अगेन, हमें गिवन है पॉइंट आर जिसके कोऑर्डिनेट्स एच कॉमा के हैं, दैट इज डिवाइडिंग दिस लाइन सेगमेंट ए बी इन द रेशियो 1:2. वी आर हैविंग द कोऑर्डिनेट्स ऑफ ए एज 0, a एंड बी एज b, 0. सो बाई यूजिंग द सेक्शन फॉर्मूला वी हैव फाइंड आउट द कोऑर्डिनेट्स ऑफ दिस पॉइंट. सो 1:0 प्लस 2:b बाय सम ऑफ रेशियो, y कोऑर्डिनेट इज 1:a प्लस 2:0 अपॉन 1+2. तो यहाँ से आपके पास h आ गया 2b/3, k आ गया आपके पास a/3. सो वी कैन फाइंड आउट b आ जाएगा हमारे पास 3h/2. b क्या है हमारे पास, दिस इज द x इंटरसेप्ट. ए क्या है हमारे पास, दिस इज द वाई इंटरसेप्ट. तो एक्स इंटरसेप्ट आ गया मेरे पास 3h/2, वाई इंटरसेप्ट आ गया मेरे पास 3k. नाउ व्हाट वी आर टू फाइंड, वी आर टू फाइंड द इक्वेशन ऑफ द लाइन. इक्वेशन ऑफ द लाइन अगेन, आई एम हैविंग बोथ द इंटरसेप्ट्स, तो इक्वेशन ऑफ द लाइन इज एक्स अपॉन एक्स इंटरसेप्ट प्लस वाई अपॉन वाई इंटरसेप्ट इज इक्वल टू 1. ये डिनोमिनेटर के डिनोमिनेटर में है, तो जो आपका ये है, आई एम जस्ट राइटिंग इट वंस अगेन. इक्वेशन हमारे पास बनी है एक्स अपॉन एक्स इंटरसेप्ट प्लस वाई अपॉन वाई इंटरसेप्ट इज इक्वल टू 1. तो ये डिनोमिनेटर के डिनोमिनेटर में जो है, दिस विल गो इन द न्यूमिरेटर. सो दिस इज 2x/3h प्लस वाई अपॉन 3k इज इक्वल टू 1. अगेन ये 3 दोनों के साथ है, तो इसको कॉमन लेके हम राइट हैंड साइड पे लेके जा सकते हैं. सो दिस इज 2x/h प्लस y अपॉन k इज इक्वल टू 3. सो दिस इज द रिक्वायर्ड इक्वेशन. बस एक चीज का आपने ध्यान रखना है, जो रेशियो आपको 1:2 गिवन है वो x की तरफ से आप लेके चलोगे, x एक्सिस की तरफ से 1:2. सो दिस वॉज योर क्वेश्चन नंबर 19. If any doubt, you can ask. Otherwise, we are moving on to question number 20 now. Question number 20 mein, we are having, by using the concept of equation of a line, prove that the three points 3, 0, -2, -2 and 8, 2 are collinear. Ab ek line ke upar hume 3 points given hai. Aur hume wo kya keh raha hai? Ki using the concept of equation of line. कि इन तीनों को यूज करके, पहले तीनों में से कोई दो यूज करके हम इक्वेशन ऑफ लाइन निकालेंगे, उसके बाद थर्ड पॉइंट को उसमें पुट करेंगे. अगर वो जो हमारी इक्वेशन आई है उसको सेटिस्फाई कर रहा है, इट मींस द पॉइंट्स आर कोलिनियर. अगर वो उसको सेटिस्फाई नहीं करेगा तो पॉइंट्स आर नॉट कोलिनियर. कोई भी दो पॉइंट्स लेके आप इक्वेशन ऑफ लाइन निकाल सकते हो. यू नो दैट 2-point form, तो वो 2-point form हम यूज करेंगे, जबकि हमें गिवन 3 कोऑर्डिनेट्स हैं. तो 3 पॉइंट्स में से किन्हीं 2 पॉइंट्स के जो आप कोऑर्डिनेट्स हैं वो यूज कर सकते हो. हमें 3 पॉइंट्स गिवन है, 3 में से कोई 2 पॉइंट्स हमने यूज करने हैं. द पॉइंट्स गिवन टू अस आर 3, 0, -2, -2 एंड 8, 2. लेट दिस बी सी, दिस बी बी एंड दिस पॉइंट बी ए. इनके नेम्स नहीं थे, हमने अपने पास से दे दिए ए बी सी. फर्स्ट ऑफ ऑल व्हाट वी विल डू, वी विल टेक दीज 2 पॉइंट्स. आप कोई भी 2 पॉइंट्स ले सकते हो. आई एम टेकिंग दिस ए एंड बी. सो फर्स्ट ऑफ ऑल वी विल फाइंड आउट द इक्वेशन ऑफ लाइन ए बी. सो इक्वेशन ऑफ लाइन ए बी y-y1 = y2-y1 upon x2-x1 into x-x1. 2-point form हम यूज कर रहे हैं, y-y1 = y2-y1 upon x2-x1 into x-x1. इसको मैंने x1 ले लिया, y1 ले लिया, x2 ले लिया, y2 ले लिया. Now put the values. y-y1 is 0. This is equal to का साइन एज इट इज. देन y2 माइनस y1, y2 इज -2,
minus y1 is again 0 upon me x2 minus x1, x2 is minus 2, x1 is minus 3. So this is minus 2 minus 3 into x minus x1. X1 is again 3. So this is y minus 0 equal to minus 2 minus 0 upon minus 2 minus 3 into x minus 3. So this is y. Anything में से कोई किसी भी चीज में से जब you subtract 0 you get that same thing. So y is equal to 0 अगर subtract करोगे again same thing. So minus 2 upon. Both are having the same sign. So this is minus 5. This negative sign will get cancelled into x minus 3. ये 5 हम इधर ले जाएंगे. 5y is equal to 2x minus 6. तो यहाँ से मेरे पास equation आ गई. 0 is equal to 2x minus 5y minus 6. इसको मैंने standard form में लिख लिया. 2x यानी कि a equal to b को मैंने b equal to a की form में लिख लिया. So this is the required equation 2x minus 5y minus 6. दोबारा देख लो यहाँ तक. हमें 3 points given हैं एक line के ऊपर. तो हमने कोई 2 points लेके equation of line निकाल ली. इक्वेशन ऑफ लाइन जो हमारी आई है इसमें अब हम थर्ड पॉइंट को पुट करेंगे. अगर थर्ड पॉइंट इस इक्वेशन को सेटिस्फाई कर रहा है मींस दिस सी इज आल्सो लाइंग ऑन दिस लाइन. अब तीनों पॉइंट्स एक लाइन पे लाई कर रहे हैं मींस दे आर कोलिनियर. सो सी हम यहां लिख लेंगे ए बी सी विल बी कोलिनियर इफ C also lies on equation of AB. C भी अगर इस पे lie कर रहा है तो ABC क्या होंगे आपके collinear. अब C क्या है 8,2. Let's put that in equation 1. So putting C 8,2 in equation 1. So we will be having 2 into x हमारे पास 8 आ जाएगा. Plus minus 5 into y is 2 minus 6 is equal to 0. 2 into 8 is 16 minus 10 minus 6 equal to 0. 16 minus 10 minus 16 is again 16. This is equal to 0. So 0 is equal to 0 which is true. अगर आप साथ में equal to का sign लगा के simplify कर रहे हो जैसे मैंने यहाँ पे किया है. 2 into 8, this minus 5 into 2 minus 6 equal to 0. ये equal to 0 अगर मैंने साथ लिखा है, last में 0 equal to 0 आने पे, which is true जरूर लिखना है. Otherwise, हम क्या करेंगे? Putting C in the left hand side of the equation. ये equal to 0 फिर आप नहीं लगाओगे. Last में जब आपका 0 आ जाएगा, you will write down equal to RHS. फिर ये लिखने की जरूरत नहीं है. बट अगर मैं इक्वल टू जीरो साथ लेके चल रही हूँ तो विच इज ट्रू जरूर लिखना है आपने, नहीं तो हाफ मार्क आपका डिडक्ट हो जाएगा. सो जीरो इक्वल टू जीरो विच इज ट्रू. अब ये क्योंकि कंडीशन हमारी ट्रू आ रही है तो इट मींस ए बी सी आर कोलिनियर. ए क्या था 3,0 माइनस 2,2 माइनस 2 एंड थर्ड पॉइंट था 8,2 आर कोलिनियर. यही चीज उसने हमें कहा था शो करने के लिए एंड हेयर वी हैव शोन. Once again see this, ABC, कोई दो पॉइंट्स लेके इक्वेशन निकाल लो. थर्ड पॉइंट जो इक्वेशन आई है उसमें पुट कर दो. अगर वो उसको सेटिस्फाई कर रहा है, अब क्योंकि एक से अगर वो इक्वेशन मैंने शो कर दी कि कोलिनियर है तो किन्हीं दो पॉइंट को लेके थर्ड कोई भी पॉइंट पुट करोगे आप तो वो उसको सेटिस्फाई करेगा ही करेगा. तो इट मीन्स ऑल द थ्री पॉइंट्स विल बी कोलिनियर. सो दिस वॉज आर एक्सरसाइज 10.2. Now continuing with exercise 10.3. 10.3 से पहले जो ये important concept उन्होंने formulas बताए हैं वो मैं आपको नहीं करवाऊंगी. Question में ही direct आपको मैं बताऊंगी कि किस तरीके से आपने उसको convert करना है. But the condition is that कि आपको उसके लिए जो हमने 10.2 से related करी हैं forms की आपको पता होना चाहिए जो point slope form है वो कौन सी है. 1. उसके साथ जो थी स्लोप आपको गिवन थी तो आप कैसे निकाल रहे हो उसको. 2 point फॉर्म आपको पता होनी चाहिए. स्लोप इंटरसेप्ट फॉर्म आपको पता होनी चाहिए. इंटरसेप्ट फॉर्म आपको पता होनी चाहिए. ये सारी फॉर्म्स की जो इक्वेशंस हैं ये आपको लर्न होनी चाहिए. एक्सरसाइज 10.3 के फर्स्ट क्वेश्चन पे हम आएंगे. रिड्यूस द फॉलोइंग इक्वेशंस इनटू
स्लोप इंटरसेप्ट फॉर्म. अब फर्स्ट क्वेश्चन में हमें वो क्या कह रहा है कि जो हमें ये इक्वेशंस गिवन है इनको हमने स्लोप इंटरसेप्ट फॉर्म में रिड्यूस करना है, तो उसके लिए मुझे स्लोप इंटरसेप्ट फॉर्म पता होनी चाहिए. यस हरनूर, अनम्यूट योरसेल्फ एंड टेल मी द स्लोप इंटरसेप्ट फॉर्म कौन सी होती है, इक्वेशन बताओ उसकी. यस मैम. स्लोप गिवन है, इंटरसेप्ट गिवन है, तो हम इक्वेशन कैसे निकालते थे? स्लोप मींस एम गिवन, इंटरसेप्ट सपोज सी मुझे गिवन है, तो हाउ आई विल फाइंड आउट? एनीवन एल्स? वाई इक्वल टू एम एक्स प्लस सी सुने. स्लोप इंटरसेप्ट फॉर्म इज, एक तो वाई इंटरसेप्ट के साथ होती है, वाई इक्वल टू एम एक्स प्लस सी या वाई इक्वल टू एम टाइम्स एक्स माइनस डी. ये दोनों जो हैं हमारे स्लोप इंटरसेप्ट फॉर्म्स हैं. आपको मैंने पहले भी बताया था ये फॉर्म हमारी इतनी ज़्यादा यूज़ नहीं होती है, हम इस वाले फॉर्म के साथ ज़्यादा डीलिंग करते हैं. अब क्वेश्चन वन में देखो मुझे क्या गिवन है, रिड्यूस द फॉलोइंग इक्वेशन इनटू स्लोप इंटरसेप्ट फॉर्म. तो अगर मुझे स्लोप इंटरसेप्ट फॉर्म नहीं पता तो आई वॉन्ट बी एबल टू डू दिस क्वेश्चन. तो स्लोप इंटरसेप्ट फॉर्म मुझे पता होनी चाहिए. दिस इज वाई इक्वल टू एम एक्स प्लस सी और मुझे इक्वेशन क्या गिवन है, एक्स प्लस सेवन वाई इक्वल टू जीरो. यानी कि इस इक्वेशन को आई हैव टू राइट डाउन इन दिस फॉर्म, इस फॉर्म में मुझे लिखना है. तो मुझे क्या चाहिए, y इक्वल टू चाहिए. तो मैं क्या करूंगी, y वाली टर्म इधर रख लूंगी, ऑल रेस्ट ऑल ऑफ द टर्म्स आई विल ब्रिंग टू द राइट हैंड साइड. अब यहाँ पे प्लस x था, इधर आके क्या हो जाएगा, माइनस x. ये जीरो आप लिखो ना लिखो कोई फर्क नहीं पड़ेगा, क्योंकि जीरो आप किसी में भी ऐड करो सब्ट्रैक्ट करो दैट नंबर यू गेट इटसेल्फ. तो यहाँ पे 7y इक्वल टू क्या आ गया, माइनस x. मुझे क्या चाहिए, y का कोफिशियंट शुड बी 1. अगेन क्या करूंगी, इसका कोफिशिएंट 1 बनाने के लिए वी विल डिवाइड इट बाय 7. सो डिवाइडिंग बोथ साइड्स बाय 7, ये आप ना भी लिखो कोई फर्क नहीं पड़ेगा, डिवाइडिंग बोथ साइड्स बाय 7. सो y इज इक्वल टू माइनस x अपॉन 7. अब ये फॉर्म बन गई, y इक्वल टू एनी वैल्यू इनटू x प्लस c. अब प्लस c नहीं है तो वो उसको मैं क्या लिख लूंगी, प्लस जीरो आई कैन राइट डाउन. सो ये फॉर्म क्या बन गई मेरी, माइनस वन बाय सेवन इंटू एक्स प्लस जीरो. तो ये स्टैंडर्ड फॉर्म जो है ये कौन सी फॉर्म बन गई, दिस इज द स्लोप इंटरसेप्ट फॉर्म. अब आगे उसने क्या कहा क्वेश्चन में, फाइंड देयर स्लोप्स एंड वाई इंटरसेप्ट. वाई इंटरसेप्ट करके, क्योंकि मुझे उसने वाई इंटरसेप्ट पूछा था, सो दैट्स वाई आई हैव रिटन वाई इक्वल टू एम एक्स प्लस सी वाली फॉर्म यूज की है. So y equal to minus 1 by 7x plus c भी चाहिए था मुझे, कुछ नंबर नहीं था यहाँ पे, तो मैंने खुद से plus 0 कर दिया, क्योंकि मुझे पता है if I add 0 to any number then there is no change in the value. So जब हम इसको compare करेंगे with y equal to mx plus c, comparing with y equal to mx plus c, हमारे पास m क्या आ जाएगा, m is माइनस वन बाय सेवन एंड सी इज जीरो. ये सी और ये एम. आई होप दिस वन इज क्लियर. जो भी हमें इक्वेशन गिवन है, जो हमें फॉर्म पूछी है, अगर मुझे फॉर्म की इक्वेशन पता है y इक्वल टू एम एक्स प्लस सी, यानी कि मुझे इस फॉर्म में लिखना है, y चाहिए मुझे लेफ्ट हैंड साइड पे विद कोफिशियंट 1. तो मैंने क्या किया, पहले y वाली टर्म इधर रख ली, बाकी सब टर्म्स हम इधर ले गए. एक ही टर्म थी माइनस एक्स, तो माइनस एक्स इधर आ गया. अब वाई का भी कोफिशियंट मुझे 1 चाहिए था, 7 हटाने के लिए, 7 की जगह 1 लाने के लिए क्या करेंगे, इसको 7 से डिवाइड कर देंगे. ये 7 बाय 7 आपका कट के क्या आ गया, 1. मैंने डायरेक्ट 1 लिख दिया है और इधर क्या आ गया, माइनस एक्स ऑलरेडी था, 7 से हमने इसको डिवाइड किया. दिस कैन बी रिटन एज माइनस 1 बाय 7 इंटू एक्स. प्लस सी के लिए मैंने प्लस जीरो कर दिया. उसके बाद उसने मेरे से स्लोप और इंटरसेप्ट पूछा था, तो एम आ गया आपका माइनस वन बाय सेवन, सी आ गया आपके पास जीरो. सो दिस वाज योर क्वेश्चन. अब सेकंड पार्ट यू विल डू योरसेल्फ, सेम वे में करना है. मूविंग ऑन टू द थर्ड पार्ट नाउ, वाई इज इक्वल टू जीरो. थर्ड पार्ट में डायरेक्ट अब हमें गिवन है वाई इक्वल टू जीरो. तो जब आप इसको कंपेयर करोगे, कंपेयरिंग विद y इक्वल टू एम एक्स प्लस सी. अब देखो
लेफ्ट हैंड साइड पे y, लेफ्ट हैंड साइड पे y, राइट हैंड साइड पे 0, राइट हैंड साइड पे mx प्लस सी। अब यहाँ पे भी जो है आपका mx और c, यहाँ पे कुछ भी नहीं है। इट मीन्स क्या हुआ, mx प्लस c की वैल्यू क्या हो गई, 0 हो गई। या इसको अगर मैं स्टैंडर्ड फॉर्म में लिखूं तो y इज इक्वल टू 0x प्लस 0 लिख सकते हैं। तो आप डायरेक्ट कंपेयर कर सकते हो, m की जगह 0, c की जगह 0। तो जब हम इसको स्टैंडर्ड उसमें लिखेंगे, स्लोप इंटरसेप्ट फॉर्म में लिखेंगे, तो ये हमें y इक्वल टू 0 था, तो इसको हम यहाँ पे लिखेंगे रीराइटिंग इन स्लोप इंटरसेप्ट फॉर्म, y इज इक्वल टू, ये फॉर्म होती है हमारी y इक्वल टू एम एक्स प्लस सी। तो y इक्वल टू, क्योंकि 0 है तो 0 टाइम्स x इज अगेन 0, और उसमें मैं फिर प्लस सी के लिए प्लस 0 करूंगी, दैट इज अगेन 0। इट मीन्स मैंने अपनी तरफ से स्टेटमेंट में कोई चेंज नहीं किया। सो y इक्वल टू 0 टाइम्स x प्लस 0। नाउ इफ यू कंपेयर विद दिस इक्वेशन, देन वॉट यू विल गेट, m 0 एंड c 0, m और c आपके दोनों क्या आ जाएंगे, 0 आ जाएंगे। सो दिस वॉज योर क्वेश्चन नंबर 1। मूविंग ऑन टू क्वेश्चन नंबर 2। क्वेश्चन नंबर 2 में वी आर हैविंग रिड्यूस द फॉलोइंग इक्वेशन इनटू इंटरसेप्ट फॉर्म। अब इंटरसेप्ट फॉर्म मुझे पता होनी चाहिए क्या है। इंटरसेप्ट फॉर्म मींस मुझे दोनों इंटरसेप्ट्स गिवन है, तो दैट इज x अपॉन a प्लस y अपॉन b इक्वल टू 1। नाउ आई हैव टू रिड्यूस द गिवन इक्वेशन टू दिस फॉर्म। अब इक्वेशन मुझे क्या गिवन है, 3x प्लस 2y माइनस 12 इक्वल टू 0। 3x प्लस 2y माइनस 12 इक्वल टू 0। सबसे पहला काम यहाँ पे x अपॉन वाली अभी नहीं देखेंगे, राइट हैंड साइड देखो, राइट हैंड साइड 0 नहीं है। यहाँ पे मेरे पास क्या है, राइट हैंड साइड 0 है। तो इट मीन्स सबसे पहला काम मुझे क्या करना है, राइट हैंड साइड को 1 बनाना है। राइट हैंड साइड को 1 बनाने के लिए 3x, ओके, सो राइट हैंड साइड को 1 बनाने के लिए हम क्या करेंगे, जो हमारी कॉन्स्टेंट टर्म है उसको हम ले जाएंगे राइट हैंड साइड। अब मुझे यहाँ पे 12 नहीं चाहिए, 1 चाहिए, तो डिवाइडिंग बोथ साइड्स बाय 12, 1 बनाने के लिए डिवाइड करना पड़ेगा, तो डिवाइडिंग बोथ साइड्स बाय 12। सो दिस इज 3x बाय 12 प्लस 2y बाय 12। जितनी भी टर्म्स होंगी यहाँ पे सभी 12 से डिवाइड हो जाएंगे। 12 अपॉन 12 को मैंने डायरेक्टली लिख दिया 1, दिस इज 1। नाउ अब 3 4 आर, तो ये x बाय 4 आ गया आपका, 2 6 आर, y बाय 6 आ गया, दिस इज इक्वल टू 1। अब देखो x अपॉन a प्लस y अपॉन b इज इक्वल टू 1। ये बन गई हमारी कौन सी फॉर्म, इंटरसेप्ट फॉर्म। सो वी हैव रिड्यूस द इक्वेशन टू द इंटरसेप्ट फॉर्म। आगे उसने अगेन हमें कहा फाइंड देयर इंटरसेप्ट्स ऑन द एक्सिस। अब मुझे पता है x के नीचे x इंटरसेप्ट होता है, तो x इंटरसेप्ट इज 4, एंड y के नीचे y इंटरसेप्ट होता है, तो y इंटरसेप्ट इज 6। x इंटरसेप्ट कितना आ गया, 4, एंड y इंटरसेप्ट हमारे पास कितना आ गया, 6। सो दिस इज योर इंटरसेप्ट फॉर्म। सिंपली हमने क्या करना है, जो इक्वेशन हमें गिवन है कांस्टेंट को राइट हैंड साइड पे ले जाओ, कांस्टेंट को 1 बनाओ, ये 1 बन गया। उसके बाद जो भी आपकी हैं वैल्यूज उनको डिवाइड कर दो। अब डिवाइड करने पे लकीली हमारे पास यहाँ 1 आ गया। इन केस अगर ये 1 नहीं आ रहा होगा तो जो भी नंबर यहाँ होगा उसे यहाँ से रिमूव करके इसके डिनोमिनेटर में लिख दोगे, यानी कि 4 से नीचे लिख देंगे। यहाँ पे भी 1 नहीं होगा तो यहाँ से नंबर को रिमूव करके इसके अपॉन में लिख दोगे। ये चीज का आपने ध्यान रखना है। सी योर क्वेश्चन नंबर 2। पार्ट 3 आपका होमवर्क होगा इसका, पार्ट 2 मैं करवा रही हूँ इसी का। 4x माइनस 3y इक्वल टू 6। फोर एक्स माइनस 3y इक्वल टू 6। अब अगेन 6 की जगह मुझे क्या चाहिए, 1 चाहिए, तो डिवाइडिंग बोथ साइड्स बाय 6। 4x by 6 minus 3y by 6 equal to 6 by 6 को मैंने डायरेक्ट लिख दिया 1। अब देखो ये x का कॉफिशियंट मुझे क्या चाहिए, 1 चाहिए, तो मैं क्या करूंगी, ये 4 नीचे ले आऊंगी, ये 4 कहाँ आएगा, इस 6 के नीचे आएगा। माइनस 3 नहीं चाहिए मुझे y।
अपॉन सिक्स ये ऑलरेडी था, तो ये थ्री कहाँ आएगा, इसके नीचे आएगा, एंड दिस इज इक्वल टू वन. एक चीज और, यहाँ पे मुझे साइन कौन सा चाहिए, प्लस का चाहिए, तो ये साइन प्लस का बनाने के लिए हम क्या करेंगे, इसको ऐसे लिख लेंगे. सो आई होप दिस वन इज क्लियर. सो दिस इज एक्स अपॉन, ये कैंसिलेशन कर दोगे, एक्स अपॉन थ्री बाय टू प्लस वाई अपॉन माइनस थ्री इज इक्वल टू वन. अब एक्स इंटरसेप्ट कितना आ जाएगा हमारे पास, थ्री बाय टू. वाई इंटरसेप्ट कितना आ जाएगा, माइनस थ्री. वाई इंटरसेप्ट नेगेटिव मीन्स दिस इज टू बिलो द ऑरिजिन. वाई इंटरसेप्ट नेगेटिव मीन्स बिलो द ऑरिजिन. अगर एक्स इंटरसेप्ट नेगेटिव होता, इट वुड हैव बीन टूवर्ड्स द लेफ्ट ऑफ द ऑरिजिन. सी द क्वेश्चन वंस अगेन. फर्स्ट ऑफ ऑल, इसमें हमें ऑलरेडी राइट हैंड साइड पे कॉन्स्टेंट गिवन था, हमने उसको वन बनाने के लिए क्या किया, डिवाइडिंग ऑल द साइड्स बाय सिक्स, जो वैल्यू यहाँ पे थी. देन इसका जो एक्स का कोफिशियंट है, दैट शुड बी वन. इसको वन बनाने के लिए जो यहाँ पे वैल्यू थी, उसको मैंने डिनोमिनेटर में लिख दिया. सेम वे में वाई का कोफिशियंट शुड बी वन. ये वैल्यू को वन बनाने के लिए, वाई का कोफिशियंट को वन बनाने के लिए, इसको भी मैंने यहाँ पे डिवाइड कर दिया. यहाँ पे थ्री आएगा, हेयर इट्स नॉट टू, थ्री को हम नीचे लाए, यहाँ टू आएगा. तो वाई इंटरसेप्ट आ गया आपका माइनस टू, और आपका जो एक्स इंटरसेप्ट था दैट वॉज सिक्स. सो दिस वॉज योर क्वेश्चन नंबर टू, पार्ट टू. पार्ट थ्री जो है, दैट इज योर होमवर्क पार्ट. मूविंग ऑन टू क्वेश्चन नंबर थ्री नाउ. ये इंपॉर्टेंट है, ध्यान से करना. रिड्यूस द फॉलोइंग इक्वेशन इन टू नॉर्मल फॉर्म. अब देखो, नॉर्मल फॉर्म हमारी क्या थी, नॉर्मल फॉर्म में हमें क्या था कि परपेंडिकुलर गिवन था ओरिजिन से एक लाइन पे, और साथ में वो जो परपेंडिकुलर था वो एंगल ओमेगा बना रहा होता था. तो दिस वॉज एक्स कॉस ओमेगा प्लस वाई साइन ओमेगा इज इक्वल टू पी. पी क्या था, लेंथ ऑफ द परपेंडिकुलर फ्रॉम द ऑरिजिन. अब हमने क्या करना है, एक्स फर्स्ट पार्ट मुझे क्या गिवन है, एक्स माइनस रूट थ्री वाई प्लस एट इक्वल टू जीरो. सबसे पहला हमने काम यहाँ पे क्या करना है, देखो x और y वाली टर्म चाहिए मुझे लेफ्ट हैंड साइड पे, राइट हैंड साइड पे कॉन्स्टेंट होगा. तो मैं क्या करूंगी, इस प्लस एट को इधर ले आऊंगी. ये क्या बनेगा, x माइनस रूट थ्री वाई इज इक्वल टू माइनस एट. अब फिर से दोबारा ध्यान दो, p किसको रिप्रेजेंट कर रहा है, दिस इज द लेंथ ऑफ द जो है ओरिजिन से लेके लेंथ ऑफ द डिस्टेंस फ्रॉम ओरिजिन टू द लाइन. परपेंडिकुलर की लेंथ ये हमें गिवन है, तो जो लेंथ है दैट कैन नेवर बी नेगेटिव. तो इस नेगेटिव साइन को मुझे हटाना है, इसको पॉजिटिव बनाना है. तो उसके लिए हम क्या करेंगे, मल्टीप्लाइंग बोथ साइड्स या डिवाइडिंग बोथ साइड्स बाय माइनस साइन. तो ये हो जाएगा माइनस एक्स प्लस रूट थ्री वाई इज इक्वल टू एट. ये हमारे पास पॉजिटिव आ गया. इसके बाद बच्चे ये आपने याद रखना है कि नेक्स्ट जो है इसको मुझे कॉस और साइन की फॉर्म में लेके आना है. कॉस और साइन की फॉर्म में लाने के लिए हम क्या करेंगे, जो एक्स का कोफिशियंट होगा और जो वाई का कोफिशियंट होगा उनके स्क्वेयर्स कर देंगे. स्क्वेयर्स करने हैं तो चाहे आप ये वाला साइन नेगेटिव लो या ना लो, कोई फर्क नहीं पड़ेगा, पर मैंने ले लिया है. तो इनके जो कोफिशियंट है, एक्स का कोफिशियंट माइनस वन, वाई का कोफिशियंट रूट थ्री. तो माइनस वन का स्क्वेयर प्लस करना है इसमें जो वाई के कोफिशियंट है उसका स्क्वेयर. ये हमारे पास क्या आ गया, दिस इज वन प्लस थ्री यानी कि रूट फोर यानी कि टू. तो यहाँ पे जो चीज आपके पास आएगी, उनके स्क्वेयर्स का सम अंडर द रूट, यहाँ पे जो वैल्यू आएगी, अब इस वैल्यू से दोनों साइड्स को यानी कि सभी टर्म्स को हमने क्या करना है, डिवाइड कर देना है. दोबारा देख लो, जब भी हमें नॉर्मल फॉर्म में रिड्यूस करना है, दिस इज फॉर नॉर्मल फॉर्म ओनली, क्योंकि मुझे इसको कॉस और साइन की टर्म्स में लेके आना है. तो कॉस और साइन की टर्म्स में लाने के लिए हम क्या करेंगे, जो एक्स का कोफिशियंट है और जो वाई का कोफिशियंट है उनके पहले स्क्वेयर्स कर दो, फिर उनको ऐड करके स्क्वायर रूट ले लो. जो वैल्यू आएगी आपने क्या करना है, दोनों साइड्स को उससे डिवाइड कर देना है. तो डिवाइडिंग बोथ साइड्स बाय, क्या वैल्यू आई थी यहाँ पे, टू. तो डिवाइडिंग बोथ साइड्स बाय टू, सो माइनस वन बाय टू इंटू एक्स प्लस रूट थ्री बाय टू इंटू वाई इक्वल टू एट बाय टू. अब ये क्या बन गया, माइनस वन बाय टू इंटू एक्स प्लस
रूट थ्री बाई टू इंटू वाई इक्वल टू फोर। ये तो वैल्यू आ गई आपके पास पी की डायरेक्ट। अब मुझे इसको किस फॉर्म में लिखना है, कॉस एंड साइन की फॉर्म में, ठीक है। इसको किस फॉर्म में लिखना है, हमें कॉस एंड साइन की फॉर्म में लिखना है। अब यहाँ देखो, यहाँ पे मेरे पास क्या है माइनस वन बाई टू, और यहाँ पे क्या है रूट थ्री बाई टू, यानी कि कॉस जो है कॉस वाली वैल्यू नेगेटिव है और साइन जो है साइन वाली वैल्यू पॉजिटिव है। आपने ट्रिग्नोमेट्री में किया हुआ है, यहाँ पे ऑल आर पॉजिटिव, यहाँ पे साइन और कॉसेक के अलावा बाकी सभी नेगेटिव, यहाँ पे टैन और कॉट पॉजिटिव बाकी सभी नेगेटिव, और यहाँ पे कॉस और सीकेंट जो हैं वो आपके पॉजिटिव हैं बाकी सभी नेगेटिव हैं। अब मुझे क्या चाहिए, कॉस नेगेटिव साइन पॉजिटिव। कॉस नेगेटिव कहाँ पे है, सेकेंड क्वाड्रेंट में, ठीक है। यहाँ से मुझे साइन चेक करना पड़ेगा एक्स के साथ, क्योंकि कॉस वाली वैल्यू आ रही है और वाई के साथ साइन वाली वैल्यू आ रही है, तो इट मीन्स कॉस वाली वैल्यू मेरी नेगेटिव होनी चाहिए, साइन वाली वैल्यू जो है मेरी वो पॉजिटिव होनी चाहिए। कॉस वाली वैल्यू नेगेटिव, साइन वाली वैल्यू पॉजिटिव। साइन पॉजिटिव कौन से क्वाड्रेंट में है, दिस इज इन द सेकेंड क्वाड्रेंट। तो इट मीन्स अब ये जो मैं वैल्यू लिखूंगी, दिस शुड बी अकॉर्डिंग टू द सेकेंड क्वाड्रेंट। तो सेकेंड क्वाड्रेंट में हम इसको कैसे कन्वर्ट करेंगे, देखो कॉस ओमेगा की वैल्यू मुझे क्या चाहिए, माइनस वन बाई टू। अब ये अगर मैं पॉजिटिव लेके चलूँ तो कॉस थीटा पॉजिटिव वन बाई टू कहाँ पे होता है, कॉस थीटा की जो वैल्यू है वन बाई टू, दैट इज फॉर कॉस ऑफ 60 डिग्री। कॉस 60 आपका क्या होता है, दैट इज वन बाई टू। अब कॉस 60 को मुझे सेकेंड क्वाड्रेंट में कन्वर्ट करना है क्योंकि नेगेटिव साइन चाहिए, तो इसको क्या लिख लूंगी मैं, कॉस ऑफ 180 माइनस 60। अब मुझे ये बताओ मैंने ठीक लिखा है कि गलत लिखा है, इज इट करेक्ट और इज इट रॉन्ग। मैंने कॉस 60 को 180 माइनस 60 लिख दिया, इज इट करेक्ट और इज इट रॉन्ग, एनी वन ऑफ यू। आई एम गिविंग यू द ऑप्शन टू अनम्यूट। यू कैन अनम्यूट एनी वन ऑफ यू हु नोज द आंसर। मुझे बस इतना बताओ मैंने ये सही लिखा है कि गलत लिखा है। मैंने माइनस कॉस 60 को कॉस ऑफ 180 माइनस 60 लिखा है, इज इट करेक्ट और इज इट रॉन्ग, एनी वन ऑफ यू बच्चे। कॉस ऑफ 180 माइनस 60 को रीराइट करो फर्स्ट क्वाड्रेंट के अकॉर्डिंगली, व्हाट यू विल गेट। यहाँ पे क्या है, कॉस ऑफ 180 है तो चेंज नहीं होगा, 90 टू इवन नंबर है क्योंकि, तो कॉस का कॉस ही रहेगा। 180 माइनस यानी कि सेकेंड क्वाड्रेंट में कॉस इज नेगेटिव और ये एंगल आपका एज इट इज, तो माइनस कॉस 60 को क्या लिख सकते हैं, 180 माइनस 60। 180 माइनस 60 मीन्स कॉस 120 डिग्री, ठीक है। अब ये कॉस 120 है, आपको पता है कॉस 120 को आप अगर